आज हम हमारे घर पर लेकर आ गए थे एक जोड़ा नया बर्ड्स, इसको कहते हैं कॉकटेल। यह 2 बर्ड्स हमें 3600 रुपये पड़ा। कुछ देर बाद हमने इसे इसके केज में शिफ्ट कर दिया। पहले थोड़ा डर रहे थे, पर बाद में वो इस छोटे केज से निकल के बड़े केज में चले गए। जाते ही दोनों ऊपर की ओर उठने लगा। जब तक उठ सकता था उठता ही गया। न वे नीचे आ रहे और ना ही खाना खा रहे थे। पूरे दिन वही रहे, न कुछ खाया ना पानी पिया। हम तो डर गए थे कि ऐसे भूखे प्यासे मर न जाए। पर अगले दिन सुबह वो लोग नीचे घूम रहे थे। शायद नए जगह पे उन्हें डर लग रहा था। अब वो ठीक से खाते पीते हैं।